डॉक्टर मोहम्मद साकिब, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ पल्मोनोलॉजी डिपार्टमेंट शेख ज़ायद हॉस्पिटल लाहौर। आज मैं आपको नींद के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। एक हेल्दी इंसान को डेली 6 से 8 घंटे तक सोना चाहिए, जो एक हेल्दी ज़िंदगी गुजारने के लिए बहुत ज़रूरी है। कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स हैं स्लीप के जिसकी वजह से हम मुश्किल में रहते हैं। उनमें जो कॉमन है वो इंसोमिया है, मतलब नींद का ना आना। स्लीप एपनिया है जो सबसे कॉमन है, जो ज़्यादातर आदमियों में होता है 4 से 4%, और जो ख़वातीन है उसमें ये 2% तक होता है। इसके अलावा रेस्टलेस लेग सिंड्रोम या हाइपरसोमिया भी स्लीप की कुछ बीमारियाँ हैं। आज मैं आपसे खुसूसी तौर पर स्लीप एपनिया है उसके बारे में बताना चाहूँगा। स्लीप एपनिया, जैसे इसका नाम आपको बता रहा है कि सोते हुए सांस का बंद होना। इसमें शुरू में इंसान को बड़े ज़ोर से खर्राटे आते हैं, और जैसे जैसे ये डिजीज़ प्रोग्रेस करती है तो सांस बंद होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से इंसान रात को वो मरीज़ प्रॉपर सो नहीं सकता, और दिन के वक्त वो थका हुआ रहता है, रेस्टलेस रहता है। और जब ये डिजीज़ ज़्यादा प्रोग्रेस कर जाती है, रात को नींद प्रॉपर ना आने की वजह से दिन को इंसान काम करते करते सो जाता है। और कई मरतबा ये बीमारी इतनी बढ़ जाती है कि इंसान जब गाड़ी चला रहा होता है ऐसा मरीज़, तो वो ड्यूरिंग ड्राइव सो जाता है, जो हादसात का बायस बनता है। तो अगर किसी को कोई ऐसे अलामात हों, जैसे बहुत ज़ोर से खर्राटे मारता हो, या इंसान जो सा है सोते हुए उसका सांस बंद हो जाए और उसको जागने तक की नौबत आ जाए, तो ऐसी सूरत में फौरी तौर पर डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। क्योंकि अगर ये बीमारी आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो इसके साथ दूसरी बीमारियां बहुत सारी एसोसिएटेड है, जैसे डिप्रेशन है, दिल के अमराज हैं, ब्लड प्रेशर का होना है। तो आप फौरी तौर पर डॉक्टर को बताएंगे। इसके लिए एक खास टेस्ट होता है जिसको हम स्लीप स्टडी कहते हैं, जिसके ज़रिए आपकी जो स्लीप डिसऑर्डर है उसकी तशखीस की जाती है, और बाद में उसके रिजल्ट के मुताबिक आपको इलाज पाया जाता है। कुछ सूरत में कुछ मरीजों को उसकी कुछ सर्जरीज हैं, लेकिन ज़्यादा मरीज जो उनसे हैं उनको वो कुछ मशीनें हैं, कुछ गैजेट्स हैं, वो हम लोग रिकमेंड करते हैं, जिससे लगाने से उनका सांस बेहतर हो जाता है, और उनकी स्लीप ड्यूरिंग स्लीप उनको सांस की जो प्रॉब्लम है वो नहीं आती, जिसकी वजह से वो अपनी नॉर्मल स्लीप करते हैं, और उसके साथ फिर जो एसोसिएटेड बीमारियां हैं उनमें भी बेहतरी आनी शुरू हो जाती है। मैं आपको कुछ डिवाइसेस के बारे में बताना चाहूँगा, जो जिन लोगों को स्लीप एपनिया है किसी ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से, तो उसमें कुछ डिवाइसेस अवेलेबल हैं। पहले पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा मौजूद नहीं थी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि अब हमारे यहाँ भी अवेलेबल हो गई हैं। उनमें एक है जिसको हम CPAP कहते हैं, दूसरी जो है वो BiPAP है। इसकी मुख्तलिफ वैराइटीज़ हैं, और हम मरीज़ की जो डिसऑर्डर है उसको देखते हुए जो उसको फिट करती है वो हम प्रिस्क्राइब कर देते हैं। तो आज का मैसेज यही है कि एक हेल्दी स्लीप लें, और अगर खुदा न खास्ता आपको कोई प्रॉब्लम है सोने के दौरान, तो फौरी तौर पर अपने मुआलिज से रब्ता करें।